एक समय की बात है, हरियाली से भरे जंगल सुगंध वन में एक बड़ा और दयालु हाथी रहता था, जिसका नाम था गज्जू। गज्जू पूरे जंगल का सबसे ताकतवर और समझदार जानवर माना जाता था। वह सभी जानवरों की मदद करता था। कभी बंदरों के पेड़ पर गिर गए फलों को उठाकर देता, तो कभी हिरणों के लिए पानी के गड्ढे बनाता। एक दिन गज्जू ने सोचा, अब मुझे भी शादी कर लेनी चाहिए। अकेले रहना अब ठीक नहीं। उसकी बात सुनकर उसके सबसे अच्छे दोस्त तोता मीठू ने कहा, अरे वाह गुज्जू भाई, अगर तुम शादी करोगे तो पूरे जंगल में शान बढ़ जाएगी, मजा आ जाएगा। मीठू ने तुरंत जंगल के राजा शेर से मिलकर कहा, महाराज, अपने गज्जू भाई को शादी करने हैं, क्या आप सपोर्ट करोगे? मजा आ जाएगा। शेर मुस्कुराया और बोला, मैं क्यों ना सपोर्ट करूं? गज्जू हमारे जंगल का हीरो है। हम सब साथ मिलकर उसकी शादी करेंगे। गज्जू जैसा कोई जानवर दयालु नहीं है। इसके बाद पूरी जंगल में खुशियों की लहर दौड़ गई। मोर नाचने लगे, बंदर झूमने लगे और तोता ढोल की जगह पेड़ की टहनियों को बजाने लगा। शादी की तैयारियां शुरू हो गईं। गज्जू की शादी सुंदर और बुद्धिमान हाथनी गुलाबो से तय हुई। गुलाबो पास के जंगल कमल वन की राजकुमारी थी। दोनों एक दूसरे से पहले ही कुछ मेलों में मिल चुके थे, इसलिए जब बात पक्की हुई तो दोनों बहुत खुश हुए। शादी के दिन सुबह से ही जंगल रंग बिरंगा सज गया था। फूलों की माला, पेड़ों पर झिलमिल लाइटें और पत्तों से बने झंडे हर जगह लहरा रहे थे। गज्जू को सजाया गया सुनहरी कपड़े, मोतियों की माला और सिर पर फूलों का मुकुट पहनाकर। बंदर बाराती बने और ढोल पीटने लगे। तोता मीठू ने सभी को एक लाइन में खड़ा किया। पहले शेर महाराज, फिर भालू, फिर हिरण, फिर बंदर और आखिर में गज्जू हाथी। जैसे ही बारात चली, जंगल गूंज उठा। गज्जू भैया की जय, गुलाबो रानी की जय। मोर पंख फैलाकर नाचने लगे। खरगोशों ने आगे दौड़कर रास्ते में फूल बरसाए। नदी के किनारे पहुंचकर मगरमच्छों ने भी खुशी में ताली बजाई। कमल वन पहुंचते ही गुलाबों की सहेलियां बारात के स्वागत में फूलों की बारिश करने लगीं। छोटी छोटी गिलहरियां प्लेटों में मिठाई लेकर दौड़ दौड़ कर सबको खिलाने लगीं। फिर शुरू हुई सबसे मजेदार रस्म, नाच गाना। शेर ने अपनी भारी आवाज में गीत गाया, बंदरों ने करतब दिखाए तो मोर ने गोल गोल घूमकर नाच किया। तोता मीठू ने मजाकिया अंदाज में सबको हंसा हंसा कर लोटपोट कर दिया। जब गज्जू और गुलाबों ने एक दूसरे को फूलों की माला पहनाई तो पूरा जंगल तालियों और ढोल की आवाज से गूंज उठा। शेर ने आशीर्वाद देते हुए कहा, तुम हमेशा साथ, हमेशा सुखी रहो और पूरे जंगल में सुख, शांति और समृद्धि फैलाओ। शादी के बाद गज्जू और गुलाबो एक सुंदर झील के किनारे बने अपने नए घर में रहने लगे। हर रोज सुबह दोनों पानी में नहाते, फिर जंगल के छोटे जानवरों को खेलने के लिए बुलाते। गज्जू अब पहले से भी ज्यादा खुश रहता था, क्योंकि अब उसके साथ उसकी प्यारी साथी थी। एक दिन तोता मीठू हंसते हुए बोला, गज्जू भाई, तुम्हारी शादी में तो बहुत मजा आ गया, बहुत मौज मस्ती की। हम सब याद रखेंगे आपकी शादी, मजा आ गया। यह कहानी हमें सिखाती है खुशी और जब ज्यादा बढ़ जाती है जब हम एक साथ होते हैं। इसीलिए हमें सहयोग, प्रेम, एकता हमेशा रखनी चाहिए। सहयोग, प्रेम, एकता की हर समाज और जंगल को सबकी जरूरत है। सहयोग, प्रेम हमेशा एक होते हैं तो हर खुशी दुगनी बढ़ जाती है। इसीलिए हमें एक साथ रहना चाहिए।